Sedative hypnotics. So what do you mean by sedative? Any drug that can induce the sleep. Any drug that can induce the sleep which will resemble to natural sleep. जैसे आपका नेचुरली स्लीप होता है आपका, उस तरीके का स्लीप प्रोड्यूस करने वाले ड्रग क्या है? सेडेटिव, सेडेटिव हिप्नोटिक. ओके, सो पर्टिकुलरली हिप्नोटिक्स, हिप्नोटिक्स आर द ड्रग विच विल प्रोड्यूस स्लीप रिजेंबलिंग टू नेचुरल स्लीप. सेडेटिव मीन्स दोज आर द ड्रग विच विल काम डाउन यूर नर्व्स, दैट इज नोन एज सेडेटिव. कामिंग इफेक्ट विल बी गिवन बाय सेडेटिव. जैसे आप एक्साइट हो चुके हो तो उसको आपको नॉर्मल करने के लिए सेडेटिव देंगे. जैसे होता है ना आपके, अगर वहाँ पे कोई जानवर वगैरह निकला है, जैसे बिबट्या आला तो क्या करता, त्याला सेडेटिव ड्रग देना, त्याला इंजेक्शन मारना, त्याला झोपवणं. सो सेडेटिव मीन्स दोज ड्रग्स विच विल काम युअर नर्व, विच विल रिड्यूस युअर एक्साइटमेंट, दे आर नथिंग बट सेडेटिव. हिप्नोटिक्स मीन्स दोज विच विल प्रोड्यूस स्लीप रिसेम्बलिंग टू नेचुरल स्लीप, दैट इज नोन एज हिप्नोटिक. वी हैव सीन द डेफिनेशंस, व्हाट इज मीन बाय एंजाइटी, सेडेटिव, हिप्नोटिक, anesthetic, etc. So that in a particular now classification of sedative hypnotics also we have seen, but again remember, so class 1 barbituric acid derivative, in that you have a lot of drugs, you know, barbiturone, pentobarbiturone, amobarbiturone, methoxyacetal, sodium, etc. lot of drugs are in case of barbiturate. Then non-barbiturates, in that you have different subclasses, like first one is aldehyde and its derivative. So example is paraldehyde and triclopyrsodium, paraldehyde and triclopyrsodium. These are also known as a sedative hypnotic. Then second class will be your piperidine derivative. In that you have glutathione and methylpyrrolone. Methylpyrrolone, piperidine derivative. Yeah, next one is a quinazoline derivative. In that you have methoquinone. And alcohol like your chloral hydrate. Benzodiazepine like your diazepam, chlorodiazepine oxide, lorazepam, temazepam, doxazepam, triazolam, alprazolam, okay, etc. So first we'll see what is meant by barbituric acid. So pyridine 2,4,6-trione. Pyridine 2,4,6-trione. ये 1,3 नाइट्रोजन है, 6 मेंबर रहेंगे तो उसको बोलेंगे पिरीडीन. और दो 2 पोजिशन, 4 पोजिशन या 6 पोजिशन पे क्या है? कीटोनाइन. सो पिरीडीन 2,4,6-trione. सो दैट इज नथिंग बट द बारबिट्यूरिक एसिड. ओके, सो यू कैन से 2,4,6-trioxohexahydropyridine. ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, आप इतना याद रखो. पिरीडीन 2,4,6-trione, दैट इज अ बारबिट्यूरिक एसिड. नाउ स्ट्रक्चरल एक्टिविटी रिलेशनशिप ऑफ दिस बारबिट्यूरेट्स वाज स्टडीड बाय दिस साइंटिस्ट नोन एज सैंडबर्ग इन 1951, एंड ही पोस्टुलेटेड दैट गुड बारबिट्यूरिक एसिड मस्ट हैव फॉलोइंग थिंग्स. कि बारबिट्यूरिक एसिड जो फार्माकोलॉजिकली यूजफुल बारबिट्यूरिक एसिड है, उनमें कुछ कॉमन चीज होना चाहिए. कौन सा कॉमन चीज होना चाहिए? फर्स्ट, so all barbiturates will have acidity value within certain limit range. उनको एक limit में ही उसका acidity value होना चाहिए, so that they can cross blood brain barrier to show their sedative, hypnotic, anticonvulsant, anti-epileptic, then and anesthetic action. So this barbituric acid and their derivative should have acidity value within the certain limit, which is very important for crossing the BBB. And it is also a determinant of the pKa. You can determine the pKa and calculate the acid value. Then again, partition coefficient within certain limit. A good barbituric acid derivative should have acidity value within certain limit, so that it can cross blood-brain barrier and will show action in the brain. Again, it should have partition coefficient within a certain range to show good pharmacological. So this was studied by Sandberg. Now we'll see the structural activity relationship. So on the basis of acidity value, barbiturates are divided into two classes. Hypnotic class is those class which will produce sleep directly. Ye agar drug denge to sleep produce ho jayega. Hypnotic class, so in that you have 5-5 substituted barbituric acid. 5-5 di substituted barbituric acid. Ye ho gaya aapka 5 position. ये हो गया आपका कार्बन नंबर 5. सो 5-5 डाई सब्स्टिट्यूट बारबिट्यूरिक एसिड. सो देयर विल बी टू सब्स्टिट्यूएंट ऑन 5 कार्बन एटम. नेक्स्ट क्लास विल बी 5-5 डाई सब्स्टिट्यूट बारबिट्यूरिक एसिड, थायोबारबिट्यूरिक एसिड. 5-5 डाई सब्स्टिट्यूटेड थायोबारबिट्यूरिक एसिड. सो इसमें क्या होगा? सल्फर का एंट्री हो जाएगा. सल्फर का एंट्री कहाँ पे होगा? कार्बन नंबर 6 के ऊपर. जो ऑक्सीजन है, कीटोन ग्रुप है, सो कीटोन फंक्शनल ग्रुप विल बी रिप्लेस्ड बाय
sulfur, that is known as thiobarbitic acid. In that oxygen is replaced by sulfur. So that oxygen is replaced by sulfur. Those substitution only. Carbon number 5. And if you replace this oxygen with the sulfur, that is known as the thiobarbitic acid. So 5-5-disubstituted barbitic acid or 5-5-disubstituted thiobarbitric acid. Okay, both are hypnotic. Third one is 5-1-5-5-trisubstituted barbitic acid. पहले क्या करो, सिर्फ पांच के पोजीशन फाइव नंबर कार्बन के ऊपर दो सब्स्टिट्यूशन डाल दो, दैट इज दैट विल बिकम 5-5-disubstituted barbitic acid. In addition to that, if you replace the oxygen with the sulfur, that will become 5-5-disubstituted thiobarbitric acid. And if you still replace carbon number one, क्या दिखा दो यहाँ पे, अगर कोई सब्स्टिट्यूशन डाल दिया आपने, ये हाइड्रोजन निकल के मिथाइल ग्रुप डाल दो या फिर कोई प्रोपाइल ग्रुप करे, सो दैट विल यू विल गेट 1,5,5 ट्राई सब्स्टिट्यूटेड बारबिट्रिक एसिड. सो ऑल दीज आर द हिप्नोटिक क्लास. नाउ सेकंड इज इनएक्टिव क्लास. हिप्नोटिक क्लास में क्या क्या आता है याद रखो, हिप्नोटिक क्लास में ये एक्टिव रहेगी 5-5-substituted बारबिट्रिक एसिड, 5-5-disubstituted थायोबारबिट्रिक एसिड, 1,5-5-trisubstituted बारबिट्रिक एसिड. All these classes are active. तो ये क्लास में भी बहुत सारे डेरिवेटिव होते हैं. बायो डाइसब्सिटेड बारबिटिक एसिड में भी फेनोबारबिटोन, मेफोबारबिटोन, थायोपेंटाइल इज थायोबारबिटिक एसिड. लाइकवाइज दैट सेकंड क्लास इज इनएक्टिव क्लास. सो 1-substituted बारबिटिक एसिड. तो ये सब निकल के आपने सिर्फ कार्बन नंबर 1 के ऊपर ही सब्स्टिट्यूशन कर दिया, ठीक है, तो दैट विल बिकम इनएक्टिव. सब आपने बाकी कहाँ पे भी सब्स्टिट्यूशन नहीं किया और सिर्फ कहाँ पे किया, ये कार्बन हाइड्रोजन के ऊपर यहाँ पे डाल दिया आपने सब्स्टिट्यूट. सो इनएक्टिव क्लास इज 1-substituted बारबिट्रिक एसिड, दैट इज इनएक्टिव क्लास. अगेन 5-substituted बारबिट्रिक एसिड, अगर सिर्फ पांच पोजीशन पे सिर्फ एक ही सब्स्टिट्यूट डाल दिया, एक यहाँ पे एक डाल दिया, दैट इज ऑल्सो इनएक्टिव. यहाँ पे दो चाहिए 5-5-disubstituted. सो इनएक्टिव क्लास क्या है, 1-substituted बारबिट्रिक एसिड, 5-substituted बारबिट्रिक एसिड, देन 1,3-disubstituted बारबिट्रिक एसिड, 1,3. तो एक क्वेश्चन है यहाँ पे, एक एंड थ्री. तो बहुत नाइट्रोजन के ऊपर जो हाइड्रोजन है उसको रिप्लेस करके दूसरा कोई डाल दिया आपने. सो इफ यू रिप्लेस द हाइड्रोजन ऑफ बोथ ऑफ नाइट्रोजन प्रेजेंट इन द रिंग विद द अल्काइल ग्रुप और एलाइल ग्रुप, सो दैट विल ऑल्सो गिव यू इनएक्टिव क्लास. ओके, सो 1,3-disubstituted बारबिट्रिक एसिड इज ऑल्सो इनएक्टिव. 1,5-disubstituted बारबिट्रिक एसिड इज इनएक्टिव अगेन. 1,5, these are the inactive class. Inactive class कौन से याद रखो, again 1,3-5-5 tetra substituted barbituric acid, ठीक है, one यहाँ पे दो भी डाल दिया अपने, tetra substituted barbituric acid is inactive. So tetra ये दो five position पे, ये एक और ये एक. So 1,3-5-5 tetra substituted barbituric acid, it is also inactive class. तो active class कौन सा है, hypnotic वाला, ये याद रखो, 5-5 disubstituted 5,5-disubstituted thiobarbitic acid and 1,5-5-trisubstituted barbitic acid. These are active, inactive ones are ये पांच पॉइंट inactive. 1-substituted single one या फिर 5-substituted या फिर 1,3-disubstituted या फिर 1,5-disubstituted और 1,3-5-5-tetra-substituted barbitic acid. इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, ऐसा क्वेश्चन आता है कि वन ऑफ द फॉलोइंग क्लास ऑफ बारबिट्रिक एसिड इज इनएक्टिव, और उसके उसमें ये ऑप्शन लेंगे आपको, कुछ इसमें ये कुछ ऑप्शन लेंगे और इसमें का एक अलग ऑप्शन. तो 1-substituted इज इनएक्टिव, सिंगल 1 इनएक्टिव, सिंगल 5 इनएक्टिव, 1,3 इनएक्टिव, 1,3 इनएक्टिव, 1,3-5-5 इज इनएक्टिव, 1,5 इज ऑल्सो इनएक्टिव. तो यहाँ पे एक्टिव कौन सा है, 5,5 बारबिट्रिक एसिड, 5,5 थायोबारबिट्रिक एसिड एक्टिव, देन 1,5,5 ट्राई बारबिटिक एसिड डेरिवेटिव, ये एक्टिव है. पोजीशन कौन सी इंपॉर्टेंट है, पांच पोजीशन इंपॉर्टेंट है, कार्बन नंबर 5 इंपॉर्टेंट है, कार्बन नंबर 1, ये दोनों, ठीक है, 5-5-1 और या सिंपली 5-5, और ये ऑक्सीजन अगर रिप्लेस करेंगे सल्फर से तो दैट विल बिकम थायोबारबिटिक एसिड. तो एक्टिव कंपाउंड बस ये दोनों पोजिशन पे ऐड करो, इसको सल्फर से करो तो भी एक्टिव है इसको, लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं करता. Only three positions, that 5 position and 1 position, okay, 1 position and 5 5-5-di
सब्सट्रेट बारबिट्रिक एसिड, या फिर फाइव फाइव डाई सब्सट्रेट फाइव बारबिट्रिक एसिड, या फिर फाइव फाइव एंड वन वन कॉमा फाइव फाइव ट्राई सब्सट्रेट बारबिट्रिक एसिड। सो ऑल दीज आर द एक्टिव, ये एक्टिव क्लास होगा। नेगेटिव क्लास कौन सा है, इसके बदले में दूसरा कुछ करेंगे, दैट इज इनएक्टिव क्लास। इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुके हैं ऑलरेडी, दैट इज इंपॉर्टेंट। नाउ अगेन लिपिड सोलिबिलिटी, लिपिड एंड वाटर सोलिबिलिटी, दैट इज कैलकुलेटेड बाय पार्टीशन कोएफिशिएंट। पार्टीशन कोएफिशिएंट से ही आपको मिल जाता है। नाउ इन दैट फर्स्ट वन इज इफ द सम ऑफ कार्बन एटम एट 5.5 डैश पोजीशन शुड बी बिटवीन 6 to 10। इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ चुका है। द सम ऑफ कार्बन एटम एट 5.5 डैश सब्स्टिट्यूशन शुड बी बिटवीन 6 to 10। यहाँ पे दो सब्स्टिट्यूशन है, यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे कोई मिथाइल ग्रुप है, यहाँ पे इथाइल है, यहाँ पे पेंटिन ग्रुप, यहाँ पे पेंटिन है। ये दोनों का मिला के नंबर ऑफ कार्बन एटम कितना होना चाहिए, 6 to 10, इससे ज्यादा नहीं होना। सो नंबर ऑफ कार्बन एटम एट 5.5 डैश पोजीशन दैट इज शुड बी बिटवीन 6 to 10, दैट इज फॉर ऑप्टिमम एक्टिविटी। कंपाउंड विल बी एक्टिव एंड इट विल बी इट इफ यू वांट टू ऑप्टिमम कंपाउंड दैट कार्बन आइटम लेंथ एट 5.5 डैश शुड बी 6 to 10। ओके देन इस सम, कौन सा सम, ये वाला जो कार्बन एटम का सम है, दैट इज ऑल्सो इंडेक्स फॉर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। मतलब क्या, यहाँ पे जितना सम बढ़ेगा उतना ड्यूरेशन क्या होगा, कम होगा। इस सम इज ऑल्सो इंडेक्स ऑफ ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। इफ द सम ऑफ कार्बन एटम एट 5.5 डैश इज 7 to 8, दैट मीन्स दो कंपाउंड हैविंग रैपिड वन सेट ऑफ एक्शन एंड शॉर्ट ड्यूरेशन। जितना कार्बन एटम का लेंथ बढ़ेगा उतना ड्यूरेशन ऑफ एक्शन कम होगा, वन सेट ऑफ एक्शन बढ़ेगा। याद रखो यहाँ पे क्यों चेंजेस क्या हो रहे हैं, क्यों हो रहा है, बिकॉज सी इंक्रीज इन द कार्बन एटम चेन और अल्काइल चेन दैट विल इंक्रीज द लिपोफिलिसिटी, एंड इंक्रीज लिपोफिलिसिटी विल कॉज इंक्रीज द वन सेट ऑफ एक्शन एंड डिक्रीज द ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। तो एक्शन फास्ट होगा ड्रग का, ड्यूरेशन कम होगा जितना ज्यादा कार्बन एटम चेन बढ़ाएंगे। तो इफ इट इज अ 5 to 7 बारबिट्रिक, 5.5 डाइसल्फ्यूरिक बारबिट्रिक एसिड में अगर वो 5.5 पोजीशन पे जो कार्बन है, नंबर ऑफ कार्बन, वो अगर आपके 7 to 8 है, तो वन सेट ऑफ एक्शन क्या होगा, रैपिड होगा, ड्यूरेशन क्या होगा, शॉर्ट होगा। अगर वो 5 या 7 कार्बन एटम है, दैट विल बिकम अ इंटरमीडिएट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। 5 या 7 कार्बन एटम अगर होंगे तो वो इंटरमीडिएट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होगा। एंड इफ इट इज लेस देन 5, सॉरी इफ इट इज लेस देन 4, सो ये 4 कार्बन एटम इज ओनली देयर। मतलब यहाँ पे सिर्फ इथाइल, यहाँ पे प्रोपाइल है और यहाँ पे मिथाइल है, ठीक है, तो दैट विल बिकम 4 कार्बन। सो इट विल हैव अ स्लो वन सेट ऑफ एक्शन एंड लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, सम ऑफ कार्बन एटम एट 5.5 डैश शुड बी नॉट एक्सीड 6 to 10, 6 से लेकर 10 में ही होना चाहिए, जैसे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। दैट इज अ इम्पोर्टेंट फॉर ऑप्टिमम एक्टिविटी, एंड दिस सम इज ऑल्सो इंडेक्स फॉर ड्यूरेशन। अगर नंबर ऑफ कार्बन एटम 6 to 7 to 8 है, दैट विल गिव यू रैपिड वन सेट ऑफ एक्शन एंड शॉर्ट ड्यूरेशन। इफ इट इज बिटवीन 5 to 7, दैट विल गिव यू इंटरमीडिएट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। इफ द सम ऑफ कार्बन एटम प्रेजेंट एट द 5.5 पोजीशन, दैट इज 4 ओनली, दैट विल गिव यू स्लो वन सेट ऑफ एक्शन एंड लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। सो फिनोबारबिटोन इज अ लॉन्ग हैविंग लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ एक्शन, मेथोहेक्सिटोल इज हैविंग शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। वो है किसकी वजह से है, वो जैसे जैसे स्ट्रक्चर आपको दिखे समझ में आए। ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, तो याद रखो। फिर से एक बार रिवाइज करता हूँ, द सम ऑफ कार्बन एटम एट 5.5 डैश पोजीशन, वहाँ पे यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जितने कार्बन एटम होंगे, कार्बन एटम कितने होने चाहिए, मैक्सिमम 6 to 10। द कार्बन एटम चेन लेंथ शुड बी 6 to 10 फॉर ऑप्टिमम एक्टिविटी एट द 5.5 डैश। ओके एंड दिस सम इज ऑल्सो इंडेक्स फॉर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। इफ द सम इज अराउंड 7 to 8, अगर 7 से लेकर 8 कार्बन एटम का चेन है यहाँ पे 5.5 डैश पोजीशन, दैट विल गिव यू कंपाउंड विद रैपिड वन सेट ऑफ एक्शन एंड शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। इफ दैट सम इज अराउंड 5 to 7 कार्बन, दैट विल गिव यू कंपाउंड विद इंटरमीडिएट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। एंड इफ दैट सम इज ओनली 4 कार्बन, दैट विल गिव यू शॉर्ट वन सेट ऑफ एक्शन एंड लॉन्ग ड्यूरेशन। नाउ देन अगेन पॉइंट नंबर 2, विद इन द सेम सीरीज ब्रांच्ड आइसोमर्स हैव ग्रेटर लिपिड सोलिबिलिटी एंड हाइपनोटिक एक्टिविटी बट शॉर्ट ड्यूरेशन। ठीक है, मतलब मान लीजिए कि यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ कार्बन का चेन है आपका 8, 8 का कॉम्बिनेशन कितना हो सकता है, 5 + 3,
पोजिशन पे 5 कार्बोनेटम और 5 डैश पोजिशन पे 3 कार्बोनेटम, तो जो 5 कार्बोनेटम है वो अगर ब्रांचिंग है सो आइसो आइसोब्यूटाइल ग्रुप है, दैट विल गिव यू मोर लिपिड सोलिडिटी एंड मोर पोटेंट हाइपनोटिक एक्टिविटी बट शॉर्टर ड्यूरेशन. दैट मीन्स विद इन द सेम सीरीज ब्रांचिंग ऑफ दैट अल्काइल चेन विल कॉज इंक्रीज इन द लिपोफिलिसिटी एंड इंक्रीज इन द हिप्नोटिक एक्टिविटी बट डिक्रीज इन द ड्यूरेशन. सो ब्रांचिंग विल गिव यू इंक्रीज लिपोफिलिसिटी, इंक्रीज द पोटेंसी एंड डिक्रीज द ड्यूरेशन. इस तरीके से कुछ कंफ्यूज करने वाले क्वेश्चन आपको आ सकते हैं. नेक्स्ट पॉइंट इज नथिंग बट द स्टीरियो आइसोमर्स हैव सेम पोटेंसीज. स्टीरियो आइसोमर्स विल हैव सेम पोटेंसी, मतलब डी आइसोमर, एल आइसोमर या फिर प्लस आइसोमर, माइनस आइसोमर, तो कोई फर्क नहीं पड़ता इसमें. स्टीरियो आइसोमर्स विल हैव सेम पोटेंसीज विद इन द सेम सीरीज. अनसैचुरेशन विल गिव यू ग्रेटर पोटेंसी देन सैचुरेटेड एनालॉग. मतलब क्या, यहाँ पे अगर साइड चेन में, साइड चेन जो है भाई 5 डैश पोजीशन पे, वहाँ पे उसमें डबल बॉन्ड अगर जहाँ पे आएगा एलाइल ग्रुप अगर डालेंगे आप, दैट विल गिव यू ग्रेटर पोटेंसी बिकॉज डबल बॉन्ड्स और अनसैचुरेशन विल इंक्रीज द लिपोफिलिसिटी अगेन एंड विल इंक्रीज द पोटेंसी ऑल्सो. ओके, सो दैट्स वाई विद इन द सेम सीरीज अनसैचुरेशन रिजल्ट इन द ग्रेटर पोटेंसी दैन सैचुरेटेड एनालॉग. नेक्स्ट विल सी साइक्लिक और एरोमेटिक सब्स्टिट्यूटेड एनालॉग आर मोर पोटेंट देन एलिफेटिक. नंबर ऑफ कार्बन आइटम्स आर सेम. मतलब मान लीजिए कि यहाँ पे टोटल कार्बन आइटम 5 पोजिशन पे कितने हैं आपके, हैं 10 कार्बन आइटम है 5 पोजिशन पे टोटल. मतलब 5 डैश पे है 5 एंड 5 पे है 5, द टोटल सम ऑफ कार्बन आइटम इज 10. ओके, नाउ इसमें एक एलिसाइक्लिक है एक एरोमेटिक है, तो एन पेंटिल की जगह आप फिरन डाल दो और फिर थायोपिन डाल दो, साइक्लोप्रोपेन डाल, साइक्लोप्रोपेन ठीक है, साइक्लोपेंटेन डाल, साइक्लोपेंटेन डालेंगे दैट साइक्लिक एनालॉग और एरोमेटिक एनालॉग आर मोर पोटेंट देन एलिफेटिक एनालॉग. नंबर ऑफ कार्बन आइटम आर इज सेम. इंट्रोडक्शन ऑफ हैलोजन एटम्स एट C5 इंक्रीजेस द पोटेंसी. तो यहाँ पे आपने अभी तक सिर्फ प्रोपाइल ग्रुप, ब्यूटाइल ग्रुप, साइक्लोपेंटेन ग्रुप या फिर साइक्लोब्यूटाइल ग्रुप देखा, लेकिन उसमें अगर हैलोजन ऐड करेंगे जैसे एन पेंटिल क्लोराइड, एन क्लोराइड, इंट्रोडक्शन ऑफ हैलोजन आइटम एट C5 इंक्रीजेस द पोटेंसी. इंट्रोडक्शन ऑफ पोलर ग्रुप्स इनटू एरोमेटिक कार्बन आइटम एट ग्रुप 5 डिक्रीजेस द लिपिड सोलिडिटी एंड पोटेंसी. यहाँ पे अगर पोलर ग्रुप डालेंगे जैसे हाइड्रोजन ग्रुप, जैसे अल्कोहल डालेंगे कि पेंटेनॉल, अगर एन पेंटिन या फिर एन क्लोराइड पेंटिन की बजाय आपने पेंटेनॉल डाल दिया, दैट विल डिक्रीज द पोटेंसी एंड विल डिक्रीज द लिपोफिलिसिटी. सो लिपोफिलिसिटी विल बी डिक्रीज्ड एंड पोटेंसी विल बी डिक्रीज बट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन विल बी इंक्रीज. इंट्रोडक्शन ऑफ पोलर ग्रुप इनटू एरोमेटिक कार्बन एट ग्रुप 5 डिक्रीजेस द लिपिड सोलिडिटी एंड पोटेंसी. अल्काइलेशन एट C1C3 रिजल्ट इन द शॉर्टर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन एंड शॉर्टर वन साइड एंड ड्यूरेशन ऑफ एक्ट बिकॉज ऑफ द बेस्ट एसिडिटी वैल्यू. C1 एंड C3 कहाँ पे है, C1 C3 ये हो गया C1, ये हो गया C3. सो अल्काइलेशन, तो यहाँ पे मिथाइल डाल दिया आपने CH3 या फिर CH2 CH3 डाले या CH3 प्रोपाइल डाले, आइसोब्यूटाइल है आइसोब्यूटाइल डाल, तो अल्काइलेशन एट C1 C3 रिजल्ट इन द शॉर्टर वन साइड ऑफ एक्शन एंड ड्यूरेशन ऑफ ग्रुप एक्शन बिकॉज ऑफ द रिड्यूस्ड एसिडिटी वैल्यू. सो वट एवर एसिडिटी वैल्यू ऑफ दिस बारबिट्यूरिक एसिड इज देयर, इसका एसिडिटी वैल्यू क्यों है, बिकॉज ऑफ दिस हाइड्रोजन, ये जो हाइड्रोजन है हाइड्रोजन बिकॉज ऑफ दिस टू हाइड्रोजन रिंग और दिस मॉइटी विल हैव एसिडिक वैल्यू, पर्टिकुलर एसिडिक वैल्यू, इसको रिमूव करके रिप्लेस करेंगे एसिडिटी वैल्यू क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा. दैट्स व्हाई अल्काइलेशन एट C1C3 रिजल्ट इन द शॉर्टर ऑनसेट ऑफ एक्शन, ड्यूरेशन ऑफ एक्शन एंड दैट इज बिकॉज ऑफ द रिड्यूस्ड एसिडिटी वैल्यू. नेक्स्ट वन इज द रिप्लेसमेंट ऑफ ऑक्सीजन बाय सल्फर. रिप्लेसमेंट ऑफ ऑक्सीजन बाय सल्फर इंक्रीजेस द लिपिड सोलिबिलिटी एंड डिक्रीजेस द ऑनसेट ऑफ एक्शन. मतलब यहाँ पे देखो ये जो है आपका ऑक्सीजन कीटोन फंक्शन ग्रुप, ये जो कीटोन है यहाँ पे कीटोन ऑक्सीजन रिप्लेस करेंगे सल्फर से, दैट विल गिव यू थायोबारबिट्रिक एसिड एंड थायोबारबिट्रिक एसिड देयर वी आर द अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग. ठीक है, तो बोला है रिप्लेसमेंट ऑफ ऑक्सीजन बाय सल्फर इंक्रीजेस द लिपिड सोलिबिलिटी डिक्रीजेस द onset of action and also decreases the duration of action, the lipid solubility duration come over. These are the points very important for SAR structural activity relationship of barbituric acid. इसमें के कम से कम दो या तीन क्वेश्चन आ सकते हैं, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है आपको
सो आइडेंटिफाई द रॉन्ग स्टेटमेंट, आइडेंटिफाई द रॉन्ग स्टेटमेंट फ्रॉम फॉलोइंग, ये आपको ऐसे स्टेटमेंट देंगे तो उसको बोलेंगे कि आइडेंटिफाई रॉन्ग वन, या फिर ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे कि चूज द करेक्ट ऑप्शन और आपको ये स्टेटमेंट देंगे ए बी सी डी रिगार्डिंग द सारा बारबिट्रिक एसिड, और आपको ऑप्शन में देंगे ए इज करेक्ट बी इज रॉन्ग, ए इज करेक्ट बी इज करेक्ट सी इज रॉन्ग, बोथ ए बी एंड सी आर करेक्ट बट डी इज रॉन्ग, ऐसा घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछें। ये थोड़ा सा क्लियर कर लो, सम ऑफ कार्बन आइटम चाहिए शुड बी 6 to 10, अगर सम सम अगर उसका कार्बन आइटम का 7 से लेकर 8 है तो वन सेट ऑफ एक्शन क्या होगा, रैपिड ड्यूरेशन ऑफ एक्शन क्या होगा, शॉर्ट ड्यूरेशन, 5 से लेकर 7 में तो इंटरमीडिएट, अगर 4 से कम है तो लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। सेम सीरीज में ब्रांचिंग, अगर ब्रांचिंग अगर करेंगे लिपिड सोल्युबिलिटी बढ़ जाएगा और ड्यूरेशन क्या होगा, कम होगा, स्टीरियो आइसोमर्स का कोई इंपैक्ट नहीं होता, इट हैव बोथ सेम पोटेंशियल, एंड सैचुरेशन विल इंक्रीज द लिपिड सोल्युबिलिटी एंड पोटेंसी एंड विल डिक्रीज द ड्यूरेशन, साइक्लिक एंड एरोमेटिक सब्सट्रेट एनालॉग आर मोर इंपॉर्टेंट देन ओपन चेन और एलिफेटिक चेन। रिडक्शन ऑफ हाइड्रोजन आइटम, हाइड्रोजन आइटम क्लोरीन ब्रोमीन अगर डालेंगे C5 क्वेश्चन के एक केस में क्या होगा, पोटेंसी इंक्रीज हो जाएगा। अल्कलेशन ऑफ C1 C3 बिकम विल बिकॉज ऑफ दैट अल्कलेशन रिड्यूस द एसिडिटी वैल्यू एंड रिड्यूस द वन सेट ऑफ एक्शन एंड ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। रिप्लेसमेंट ऑफ ऑक्सीजन बाय सल्फर विल इंक्रीज द लिपिड सोल्युबिलिटी एंड गिव्स अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग बारबिट्रिक्स, सारे इंपॉर्टेंट है बारबिट्रिक एसिड का। वेटिंग और नॉट क्लियर हो गया आपका, क्लासिफिकेशन ऑफ बारबिट्रेट डिपेंडिंग अपॉन द ड्यूरेशन ऑफ एक्शन, बेस्ड अपॉन द ड्यूरेशन ऑफ एक्शन, कौन सा ड्रग कितने आने द लॉन्ग एक्टिंग, विच वन इज अ इंटरमीडिएट एक्टिंग, विच वन इज अ शॉर्ट एक्टिंग, ऊपर भी क्वेश्चन आ चुके हैं ऑलरेडी। सो क्लासिफिकेशन ऑफ बारबिट्रेट डिपेंडिंग अपॉन द ड्यूरेशन ऑफ एक्शन, तो बारबिट्रेट एसिड डेरिवेटिव और बारबिट्रेट्स दे आर क्लासिफाइड ऑन द डिपेंडिंग ऑन द ड्यूरेशन ऑफ एक्शन इन टू 3 कैटेगरी। सो फर्स्ट वन इज अ लॉन्ग एक्टिंग बारबिट्रेट्स, तो क्वेश्चन आता है इसके ऊपर, सो लॉन्ग एक्टिंग मीन्स वॉट, दिस ड्रग विल हैव ड्यूरेशन ऑफ एक्शन 6 hours और मोर। सो इफ द ड्यूरेशन ऑफ एक्शन ऑफ ड्रग्स आर 6 hours और मोर देन दे आर नोन एज अ लॉन्ग एक्टिंग बारबिट्रेट्स। इन दैट कैटेगरी वी हैव फिनोबारबिटोन, एल फिनोबारबिटोन एंड बारबिटोन, फिनोबारबिटोन मिथाइल फिनोबारबिटोन एंड बारबिटोन। दिस वॉज क्वेश्चन इन जीपेट 2021। तो फिनोबारबिटोन इज ऐसा क्वेश्चन था, नीचे था लॉन्ग एक्टिंग, शॉर्ट एक्टिंग, अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग और नन ऑफ द, सो इट इज अ लॉन्ग एक्टिंग, फिनोबारबिटोन इज अ लॉन्ग एक्टिंग, सो इट विल हैव 6 hours प्लस ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। और सेकेंड क्लास विल बी इंटरमीडिएट एक्टिंग, सो इट 6 hours ऑफ ड्यूरेशन ऑफ एक्शन, इन दैट यू हैव फिनोबारबिटोन, ब्यूटोबारबिटोन, अमाइलोबारबिटोन, सो एलोबारबिटोन, ब्यूटोबारबिटोन, अमाइलोबारबिटोन, दे आर इंटरमीडिएट एक्टिंग। कौन है याद रखो, इंटरमीडिएट एक्टिंग कौन है याद रखो, नाउ शॉर्ट एक्टिंग, शॉर्ट एक्टिंग कौन है देखो, इफ द ड्यूरेशन ऑफ एक्शन इज लेस देन 3 hours देन दे आर नोन इज शॉर्ट एक्टिंग बारबिट्रेट्स। सो पेंटोबारबिटोन, सेकोबारबिटल, साइक्लोबारबिटल, आपको ये क्यों हो रहा है आपको भी समझ में आएगा, फिनोबारबिटोन लॉन्गर एक्टिंग क्यों है, क्योंकि इसमें क्या है, साइड चेन में नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने हैं, 4 से कम है, लेस देन 4, सो दैट्स व्हाई लॉन्गर एक्टिंग। इंटरमीडिएट एक्टिंग ये क्यों है, एलोबारबिटोन, ब्यूटोबारबिटोन, यहाँ पे देखो ब्यूटाइल, अमाइल, 5 से लेकर 7 तक कार्बन एटम है इसके इंटरमीडिएट। शॉर्ट एक्टिंग मतलब क्या, पेंटोबारबिटोन, सेकोबारबिटोन, साइक्लोबारबिटोन, या आप देखो उससे ज्यादा है, नंबर ऑफ कार्बन एटम क्या है, उससे ज्यादा है, जितने कार्बन एटम बढ़ेंगे, जितना कार्बन चेन बढ़ेगा उतना लिपिड सोल्युबिलिटी बढ़ेगा, उतना ड्यूरेशन क्या होगा, कम होगा। तो ये सार में देखा है अपने, दैट्स व्हाई क्लासिफिकेशन। तो शॉर्ट एक्टिंग कौन है, फिनो पेंटोबारबिटोन, सेकोबारबिटल, साइक्लोबारबिटल, विल हैव ड्यूरेशन ऑफ एक्शन लेस देन 3 hours। अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग, अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग नोन एज इंट्रावेनस एनेस्थेटिक एजेंट, तो इसमें क्या आता है, थायोपेंटल, मेथोएक्सिटल, थायमिला, सो इसके ऊपर भी एक बार क्वेश्चन आया सब, थायोपेंटल इज अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग, थायोपेंटल इज अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग, तो इसका ड्यूरेशन होता है आपका 30 मिनट, ये याद रखो, अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग। बारबिट्रिक एसिड डेरिवेटिव और दिस ड्रग दे आर मार्केटेड एज अ रैसमिक मिक्सचर, ओके, दे आर अवेलेबल एज अ रैसमिक मिक्सचर, बट लिवो आइसोमर इज मोर एक्टिव देन डेक्सट्रोसिन, लिवो आइसोमर इज ट्वाइस देन डेक्सट्रोसिन, आइसोमर आर एक्टिव ट्वाइस देन डेक्सट्रोसिन, आइसोमर ज्यादा एक्टिव है। नाउ पेंटोबारबिटोन, सॉरी फिनोबारबिटोन,
can see the structure of phenol barbital. The structure of your phenol barbital. So barbituric acid का structure common रहेगा यहाँ पे. ये हो गया carbon number 5. Carbon number 5 है. देखो 1, 3, 4 and 5. So 5-phenyl, 5-phenyl और 5-ethyl. Phenyl, 5-ethyl. 5 देखो. I pick him. 5-ethyl, ethyl 5-phenyl, imidine 2,4,6-trione. इमिडिन 2,4,6-trione ये जो वर्ड है आप उसको रिप्लेस कर सकते हो बारबिट्यूरिक एसिड 5-methyl 5-phenyl बारबिट्यूरिक एसिड इज नथिंग बट द फिनोबारबिटॉल और यू कैन से 5-methyl 5-phenyl पिरिमिडिन 2,4,6-trione दैट इज अगेन फिनोबारबिटॉल तो याद रखो उसका आईपैक नेम फिनोबारबिटॉल तो यहाँ पे याद रखो फिनोबारबिटॉल में क्या है फिनो मतलब फिनाइल रिंग ओके एंड बारबिटॉल मतलब बारबिट्यूरिक एसिड ओके फिनोबारबिटॉल मतलब फिनोबारबिटॉल फिनॉल रिंग है और ये तो कॉमन रहेगा ये इथाइल ग्रुप जो है ये कॉमन है मोस्ट ऑफ द केसेस में ये इथाइल ग्रुप कॉमन रहेगा बाकी सब चेंजेस यहाँ पे होंगे इसी तो इंडिविजुअल स्ट्रक्चर नाउ फर्स्ट वन इज अ मिथाइल फिनोबारबिटॉन मिथाइल फिनोबारबिटॉन इट इज अ स्ट्रक्चर ऑफ मिथाइल फिनोबारबिटॉन कुछ नहीं करना है फिनोबारबिटॉन का स्ट्रक्चर निकलना है आपको और जो नाइट्रोजन है कार्बन नाइट्रोजन जो है नंबरिंग 1 किया है वहाँ पे एक मिथाइल लगा इतना ही डिफरेंस है बस इस वाला स्ट्रक्चर और इसमें इतना इतना ही डिफरेंस है So rest of the things are same. So methyl phenobarbital means N methyl phenobarbital. So 5 ethyl 1 methyl 5 phenyl acetic acid. Methyl 1 methyl 5 phenyl pyrimidine 2,4,6-trione. That is a phenobarbital. Phenobarbital. Okay. Or phenobarbital. Next one is amobarbital. The amobarbital. So you can see the structure over here. Amobarbital means amyl group is there. Amobarbital. So what is the difference? Just replace that phenyl ring with the pentyl ring. Pentyl ring. Phenyl ring है क्या यहाँ पे नहीं. Replace with this. So यहाँ पे एक, दो, तीन, six carbon. Okay. So it is nothing but the 4-methyl-5-pentyl. ये हो गया. 4-methyl. ये carbon number 4 हो गया. 4-methyl-pentyl. Okay. So 5-ethyl. ये तो हो गया 5-ethyl. और उसके बाद में 5 के पोजीशन पे ये है क्या है पूरा ये क्या है 4-methyl-pentyl ठीक है बारबिट्यूरिक एसिड दैट इज दैट्स इट अमो बारबिटॉन और 5-methyl 5 × 4-methyl-pentyl पिरिमिडिन 2,4,6-trione है आपका अमो बारबिटॉन ब्यूटो ब्यूटा बारबिटॉल और ब्यूटो बारबिटॉन और टोल कौन सा यूज करो ब्यूटो बारबिटॉन और बीटा बारबिटॉन सो ब्यूटा मतलब क्या ब्यूटाइल रिंग यहां पे देखो ब्यूटा मतलब क्या मतलब ब्यूटाइल रिंग ब्यूटाइल रिंग जो लेंगे उसको ब्यूटाइल लेंगे रिंग की बजाय ब्यूटाइल लेंगे स्ट्रक्चर से ये 1, 2, 3 है ना हो गए इट इज अ ब्यूटाइल रिंग एन ब्यूटाइल रिंग सिंपल इसका आईपैक नेम भी आपको इजीली याद रख सकते हो सो 5 × सेकेंडरी ब्यूटाइल 5-ethyl पिरिमिडिन 2,4,6-trione दैट इज अ ब्यूटा बारबिटॉन इक्वल होता है आपका इज अ पेंटो बारबिटॉन पेंटो बारबिटॉल और पेंटो बारबिटॉल सो यहाँ पे क्या होगा आइसोपेंटिल रिंग 2, 3, 4, 5 5-ethyl पेंटिल टू पिरिमिडिन 2,4,6-trione अगेन पेंटो बारबिटॉल ये बाकी का स्ट्रक्चर ये स्ट्रक्चर कॉमन है पोर्शन कॉमन है सिर्फ वन इज नोन एज सेको बारबिटॉल नेक्स्ट वन इज नोन एज सेको बारबिटॉल सेको बारबिटॉन और सेको बारबिटॉल सेकोबारबिटॉल में क्या है अभी यहाँ पे देखो यहाँ पे दोनों भी फाइव डैश है दोनों के ऊपर सब्स्टिट्यूशन फाइव डैश के ऊपर सब्स्टिट्यूशन क्या है ये देखो ये इसको बोलेंगे एलाइल रिंग ये एलाइल डबल बॉन्ड जो है ना एलाइल रिंग ये 5-ethyl-pentane-2-ethyl 5-ethyl-5-pentane-2-ethyl 2,4,6-trione और बारबिट्यूरिक एसिड इट इज अ सेकोबारबिटॉल सेको मतलब सेवन ये पांच हो गए और ये कितने कार्बन हो गए दो कार्बन तो 5+2=7 सेको मीन्स सेवन मेटाबॉलिज्म ऑफ दिस बारबिट्यूरेट्स सब्स्टिट्यूएंट्स और बारबिट्यूरिक एसिड डेरिवेटिव विद द पोलर ग्रुप्स दे आर ट्रीटेड लार्जली अनचेंज जो बारबिट्यूरिक एसिड है उसमें अगर कोई पोलर ग्रुप अगर होगा दो बारबिट्यूरिक एसिड डेरिवेटिव विच आर हैविंग पोलर ग्रुप्स दे आर एक्सक्रीटेड अनचेंज which are not having polar group the structure they are metabolized so that they can be made polar and then polar group hai wo to nikal jayega fatafat jisme polar group nahi uska metabolism ho jayega
ऑक्सीडेशन ऑफ प्रेसिडेंट सी वाइट कार्बन नंबर 5 के ऊपर जो रेडिकल है जैसे फिनाइल रिंग हो गया या फिर आपका ब्यूटाइल रिंग हो गया, ब्यूटाइल साइड चेन हो गया, पेंटिल हो गया, जो भी रेडिकल है, सो देयर दैट विल बी ऑक्सीडाइज्ड। ऑक्सीडेशन ऑफ रेडिकल प्रेजेंट एट द 5 पोजीशन विल गिव यू हाइड्रोक्सी और कीटोन और कार्बोक्सी डेरिवेटिव, ऑक्सी डेरिवेटिव कीटो डेरिवेटिव और कार्बोक्सी डेरिवेटिव ऑफ दैट साइड चेन। अनदर वे ओपनिंग ऑफ दैट opening of that barbitic ring, barbitic acid ring by hydrolytic cleavage, copper ring ho gaya, copper ring nahi hai, opening of barbitic acid ring by hydrolytic cleavage, N-D alkylation in the N-substituted barbiturates, तो number one जो है nitrogen, उसके ऊपर कोई methyl group है या फिर methyl group डाला है आपने, substituted barbiturates, it is N-D alkylation will be there, D-sulfurination and sulfurination in case of थायोबार्बिट्यूरेट्स, अगर थायोबार्बिट्यूरिक एसिड है तो उसमें सल्फ्यूरेशन डीसल्फ्यूरेशन मतलब सल्फर को रिमूव हो जाए, मेटाबॉलिक ज्यादा मेटाबॉलिक चेंजेस दैट ऑकर्स इन द बार्बिट्यूरेट्स। नाउ बेंजोडाइएसिपिन्स, बेंजोडाइएसिपिन्स यू कैन सी द कॉमन स्ट्रक्चर ऑफ बेंजोडाइएसिपिन्स, इट इज अ कॉमन स्ट्रक्चर ऑफ बेंजोडाइएसिपिन, व्हाई इट इज नोन एज अ बेंजोडाइएसिपिन, देखो यहाँ पे ये बेंजीन है, इट इज नोन एज अ बेंजीन रिंग, ओके बेंजो, तो यहाँ पे दो नाइट्रोजन है देखो, 1 4 नाइट्रोजन 1 and 2, सो 2 मीन्स क्या डाई, आजा मीन्स नाइट्रोजन, ओके सो बेंजो तो बेंज तो हो गया इसका, डाई हो गया तो दो डाई मीन्स 2 नाइट्रोजन, एजे मीन्स नाइट्रोजन, डाई मीन्स 2 एजे मीन्स नाइट्रोजन, बेंजो डाई, डाई मीन्स 2 एजे मीन्स नाइट्रोजन, बेंजो डाई एजे बेंजीन प्लस दो नाइट्रोजन एजेपिन, सो एजेपिन मीन्स ये रिंग, तो ये पूरा जो सेकंड रिंग जो है इसको बोलते हैं एजेपिन रिंग, इसको बोलते हैं एजेपिन, सो 1 1 1 4 नाइट्रोजन 7 मेंबर रिंग, 1 4 नाइट्रोजन 7 मेंबर रिंग इज नोन एज एजेपिन रिंग, सो बेंजो डाई एजेपिन, डायमंड दो नाइट्रोजन इसलिए बेंजो डाई एजेपिन, इट इज स्केलेटन फॉर बेंजोडाइएसिपिन ड्रग, ऑल बेंजोडाइएसिपिन्स आर डेरिवेटिव ऑफ दिस स्ट्रक्चर, भी बेंजोडाइएसिपिन यही स्ट्रक्चर का डेरिवेटिव, आर द डिफरेंट सब्स्टिट्यूशन ओवर हियर, सब्स्टिट्यूशन क्या क्या है, तो नंबरिंग कहाँ से स्टार्ट करना है आपको, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन नंबर 1, दिस नाइट्रोजन इज नंबर 1 3, दिस नाइट्रोजन नंबर 4, ये 5 कार्बन आइटम, तो जंप करना है यहाँ से 6 1, यहाँ पे 8 9 वगैरह वगैरह, आर द डिफरेंट सब्स्टिट्यूशन ओवर हियर, तो आप यहाँ पे नाइट्रोजन के ऊपर सब्स्टिट्यूशन कर सकते हो, कार्बन के ऊपर डाई सब्स्टिट्यूशन कर सकते हो, ये कार्बन के ऊपर भी सब्स्टिट्यूशन कर सकते हो, ये नाइट्रोजन के ऊपर सब्स्टिट्यूशन कर सकते हो, कार्बन नंबर 5 जो है उसके ऊपर ये सब्स्टिट्यूशन ये कॉमन रहेगा, मतलब ये कॉमन रहेगा, सिर्फ ये बदलेगा, चेंज हो सकता है बाकी ये तो कॉमन रहेगा, ठीक है। यहाँ पे हैलोजन आइटम रहेगा मोस्टली, कौन सा, क्लोराइड, क्लोरीन या फिर क्लोरीन, यहाँ पे भी क्लोरीन, क्लोरीन या फिर नाइट्रो नाइट्रेज, we'll see the structural activity or relationship of this compound of your benzodiazepine, again you see the structural features, this phenyl ring, now this phenyl ring at position is optimal for activity, ye jo phenyl ring hai first position pe that is optimal for activity, nitrogen should be 1 4, the nitrogen dono hai that should be 1 4 position, and 1 4 position pe rehna chahiye, ab ye 7th carbon atom jo hai aapka 7th carbon atom aur aap chlorine fluorine dal sakte ho, यहाँ पे भी आप क्लोरीन क्लोरीन डाल सकते हो, यहाँ पे भी आप डाई ऑर्थो, यहाँ पे भी आप क्लोरीन क्लोरीन डाल सकते हो, यहाँ पे नहीं डाल सकते, अगर यहाँ पे डाला तो डिक्रीज इन द एक्टिविटी, यहाँ पे डाला तो इंक्रीज द एक्टिविटी, ये ऑप्टिमम है, यहाँ पे क्लोरीन हाइड्रोजन आइटम डालेंगे तो पोटेंसी इंक्रीज हो जाएगी, विल सी वन बाय वन, नाउ ऑल सीएनएस डिप्रेसेंट बेंजोडाइएसिपिन शुड हैव सब्स्टिट्यूटेड विद 5-aryl 5-carbo carbohexynic group, all CNS depressant drugs, CNS depressant benzodiazepines should be substituted with the 5-aryl or 5-cyclohexanil group, 5 position pe yahan pe kya hona chahiye, aryl matlab aromatic ring, yahan pe cyclohexanil ring, then next chemical nature of substituent at
position 1 and 3 doesn't affect the activity. Chemical nature at position 1 and 3 doesn't affect the activity. यहाँ पे क्या है? यहाँ पे क्या है? That will not affect the activity. Nitrogen 4 substitution should be low electron density group. N4 substitution should be low electron density group. के ऊपर जो substitution होना है N4 के ऊपर, so that should be substituted with the low electron density groups. Now next, position 7 should be substituted with the electron withdrawing group like chlorine, bromine, etc. which increases the activity, but if substituted with the aromatic ring decreases the activity. मतलब यहाँ पे अगर chlorine, bromine वगैरह डालेंगे तो activity increase हो जाएगा, लेकिन chlorine, bromine की बजाय यहाँ पे कोई ring डालेंगे बड़ा, that will decrease the activity. Also for ring 2 dash and simple, मतलब same thing is true for this position. ये वाला position पे chlorine, bromine डाल सकते हो, मैंने पहले बोला. There are different examples of drug. So, first member of your benzodiazepine family is nothing but the chlorodiazepoxide. Chlorodiazepoxide. ये first member है chlorodiazepoxide. This is the first member. So, structure of chlorodiazepoxide. याद रखो ये structure है. Chlorodiazepoxide. Seventh position पे chlorine है. बाकी benzodiazepine पूरा nucleus है. और carbon carbon number जो nitrogen 4 है, वो oxide है. क्लोर डाइजीपरऑक्साइड ऑक्साइड है इसका ऑक्सीडेटिव डी अमाइनेशन यहाँ पे जो है ना अमाइन हो पाएगा. यस थार मध्ये आपल्याला तीन चार पॉइंट आहेत, फक्त कुठले कुठले पॉइंट आहे बघा. एक कॉमन स्ट्रक्चर स्केलेटॉन आहे बेंझोडायझेपिन, बेंझीन रिंग डाय ऍझो मीन्स दोन नायट्रोजन एंड सेवन मॉडेल ऍसिपेंटेन बेंझोडायझेपिन. यहाँ पे क्या क्या मॉडिफाई कर सकते हो आप? कार्बन नंबर 7, यहाँ पे सिर्फ आपको इलेक्ट्रॉन विड्राइंग ग्रुप डालना है, जैसे हैलोजन आइटम क्लोरीन, ब्रोमीन, नाइट्रो ग्रुप वगैरह. सो दीज आर द सुटेबल, दैट विल इंक्रीज द पोटेंसी ऑफ ड्रग. ओके नाउ सेम जो R7 पे जो कर रहे हो वही आप यहाँ पे भी कर सकते हो. कहाँ पे? ये कार्बन जो R2 है, 5-R2 फाइव पोजिशन पे जो बेंजीन है उसके ऊपर जो ऑर्थो पोजिशन है उसके ऊपर भी सेम थिंग कर सकते हो. ये दोनों सेम है, सेम थिंग. क्लोरीन डाल सकते हो, क्लोरीन डाल सकते हो, ब्रोमीन डाल सकते हो, नाइट्रो ग्रुप डाल सकते हो, दैट विल इंक्रीज द पोटेंशियल. नाउ दिस द सब्स्टिट्यूशन ऑन R1 R3 डज नॉट अफेक्ट द एक्टिविटी. कोई दिक्कत नहीं, इसके ऊपर कुछ भी कर सकते हो. ऑल बेंजोडाइजेपिन व्हिच आर एक्टिव, ऑल सीन इज डिपेंडेंट बेंजोडाइजेपिन मींस ऑल ड्रग व्हिच आर एक्टिव शुड हैव सब्स्टिट्यूशन एट 5-RI और 5-Cyclohexanil. ये रिंग जो है यहाँ पे रिंग चाहिए फाइव पोजिशन. एक तो बेंजीन रिंग चाहिए या फिर साइक्लोहेक्सेनिल रिंग चाहिए. केमिकल नेचर ऑफ सब्स्टिट्यूशन एट 1 and 3 डज नॉट अफेक्ट द एक्टिविटी. जो बोला है मैंने 1-3 को एक्टिविटी कोई अफेक्ट नहीं करेगा, क्या डालना है डालो. N4 सब्स्टिट्यूशन यूजुअली डन विद द लो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ग्रुप्स. लो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ग्रुप्स कर सकते हो ऐड, जैसे ऑक्सीजन है इन द इन केस ऑफ क्लोरोडाइजेपॉक्साइड. सुन गया पोजीशन नंबर 7 के बारे में बोला है मैंने. पोजीशन नंबर 7 में इलेक्ट्रॉन विड्रॉन ग्रुप चाहिए वहाँ पे, विच विल इंक्रीज द एक्टिविटी, बट इफ सब्स्टिट्यूटेड विद एरोमेटिक रिंग विल डिक्रीज द एक्टिविटी. तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप आए तो अच्छा है, अगर ये आपको निकाल दिया उसने और यहाँ पे कोई रिंग डाल दिया फ्यूरॉन, फ्यूरॉन या थायोफिन या बेंजीन, दैट विल डिक्रीज द एक्टिविटी. फॉर सेम इज ट्रू फॉर दिस पोजीशन, दैट इज आर क्लोरोडाइजेपॉक्साइड इज द फर्स्ट मेंबर ऑफ फैमिली. ओके सो रिमेंबर यहाँ पे ऑक्साइड फंक्शन है, यहाँ पे जो नाइट्रोजन है वहाँ पे, एंड कार्बन नंबर 2 पे ऊपर अमाइनो फंक्शन है, बाकी स्ट्रक्चर से. नाउ देयर इज अ ऑक्सीडेटिव डीअमाइनेशन ऑफ क्लोरोडाइजेपॉक्साइड इन द बॉडी. इसका मेटाबॉलिज्म होगा बॉडी में, डीअमाइनेशन, ये डीअमाइनेशन हो जाएगा इसका. तो यहाँ ये निकल जाएगा मिथाइल अमाइनो ग्रुप निकल जाएगा, ये निकल गया तो आपका बनता है डिमोजेपम, तो बनता है आपका डिमोक्सेपम, DEMOXEPAM, डिमोक्सेपम. क्लोरोडाइजेपॉक्साइड इज कन्वर्टेड टू डिमोक्सेपम, डिमोक्सेपम. ये अगर क्लोरोडाइजेपॉक्साइड इज कन्वर्टेड टू डिमोक्सेपम, सो उसका क्वेश्चन आ सकता है डिमोक्सेपम इज अ एक्टिव मेटाबोलाइट ऑफ योर क्लोरोडाइजेपॉक्साइड. यहाँ पे इसका मतलब ये है. ओके
structure of diazepam and temazepam. Diazepam is also active metabolite of your chlorodiazepam. Diazepam जो है that is also active metabolite of your chlorodiazepam. इसका metabolism होके बाद में ये दोनों बनता है. diazepam plus ये diazepam भी. तो diazepam में देखो 7 position पे chlorine है. यहाँ पे यन मिथाइल ग्रुप है. नाइट्रोजन वन के ऊपर क्या है मिथाइल ग्रुप है. temazepam में भी सेम है. temazepam is a active metabolite of your diazepam. diazepam का डाइजीबाम जो है उसका मेटाबॉलिज्म होके क्या बनेगा टेमाजेपाम. ये तो यहाँ पे डिफरेंस सिर्फ इतना ही हाइड्रोक्सिल ग्रुप का. हाइड्रोक्सिलेशन ऑफ डाइजीबाम रिजल्ट इन द टेमाजेपाम. अगेन ये ऑक्सीजेपाम इज आल्सो ऑक्सीजेपाम जो है ये ऑक्सीजेपाम इज आल्सो एक्टिव मेटाबोलाइट ऑफ विल गिव यू थ्री एक्टिव मेटाबोलाइट लोरजेपाम टेमाजेपाम एंड ऑक्सीजेपाम. ओके याद रखो ये क्वेश्चन आए थे. डाइजीपाम विल गिव यू थ्री एक्टिव मेटाबोलाइट. फर्स्ट वन इज अ टेमाजेपाम. सेकंड वन इज अ ये ऑक्सीजेपाम. थर्ड वन इज अ लोरजेपाम. सो लोरजेपाम में डिफरेंस क्या है. लोरजेपाम में सिर्फ एक ही डिफरेंस है इन एडिशन टू ऑक्सीजेपाम. ऑक्सीजेपाम ठीक है. डाइजीपाम में देखो डाइजीपाम में क्या है यहाँ पे मिथाइल ग्रुप है. ठीक है यहाँ पे मिथाइल ग्रुप है डाइजीपाम में. इसका मेटाबॉलिज्म होने के बाद में इसका बनता है टेमाजेपाम. डिफरेंस क्या है सिर्फ एक पोजीशन नंबर 3 पे हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऐड हो गया. हाइड्रोक्सिलेशन रिएक्शन हो गया फेज फर्स्ट रिएक्शन ऑफ योर मेटाबॉलिज्म. उसके बाद में क्या होगा कि एन डी मिथाइलेशन ये नाइट्रोजन के ऊपर जो मिथाइल ग्रुप है उसको रिमूव हो जाएगा बॉडी में. एन डी मिथाइलेशन ये डी मिथाइलेशन होने के बाद डाइजीपाम को क्या बनेगा डाइजीपाम को बनेगा ऑक्सीजेपाम. देखो यहाँ पे मिथाइल ग्रुप है क्या नहीं है. डीमिथाइलेशन विल गिव यू ऑक्सीजेपाम. हाइड्रोक्सिलेशन विल गिव यू दिस टेमाजेपाम. डीमिथाइलेशन विल गिव यू टेमाजेपाम. सॉरी डीमिथाइलेशन विल गिव यू ऑक्सीजेपाम. हाइड्रोक्सिलेशन विल गिव यू दिस टेमाजेपाम. एंड डाइजेपाम ओके डीमिथाइलेशन प्लस 5 × 2′ इंटू टू डैश ये हो गया आपका 5 पोजिशन. इसके ऊपर फिनाइली ये ओके. इसका ये 1 हो गया ये 2 हो गया ये हो गया 2′. यहाँ पे और एक क्लोरिन ऐड होगा दैट इज दैट विल बिकम लोरजेपाम. लोरजेपाम लो मीन्स डाई क्लोरजेपाम. डाइजेपाम का ही डेरिवेटिव उसका ही एक्टिव मेटाबोलाइट है विदाउट मिथाइल ग्रुप ऑन N1. डी मिथाइलेशन होगा हाइड्रोक्सिलेशन होगा एंड क्लोरिनेशन होगा. ठीक है डीमिथाइलेशन हाइड्रोक्सिलेशन एंड क्लोरिनेशन तीनों होगा तो बनेगा लोरजेपाम. दैट्स व्हाई डाइजीपाम हैज 3 एक्टिव मेटाबोलाइट्स टेमाजेपाम ऑक्सीजेपाम लोरजेपाम. सो ऑल आर द एक्टिव मेटाबोलाइट्स ऑफ योर डाइजीपाम. उसके बाद में ये नए ड्रग बने. मेटाबॉलिक स्टडी करने के बाद में जैसे डाइजीपाम को मेटाबॉलिक स्टडी शुरू किया उनको पता चला कि यार ऑक्सीजेपाम तो इन्होंने ऑक्सीजेपाम का प्रिपरेशन चालू कर दिया. सो दे सिंथेसाइज्ड ऑक्सीजेपाम. सो इट इज अगेन मोर पोटेंट देन डाइजेपाम. देन दे डेवलप अ लोरजेपाम. अगेन इट इज मोर पोटेंट. नाइट्रोजेपाम में क्या है नाइट्रोजेपाम में सिर्फ आपका जो 7 क्लोरीन ग्रुप है 7 पोजीशन का दैट यू हैव टू रिप्लेस बाय नाइट्रो ग्रुप. नाइट्रो ग्रुप से आप 7 पोजीशन का क्लोरीन रिप्लेस करो. ठीक है और ये हाइड्रोक्सिल हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो है पोजीशन नंबर 3 के ऊपर का वो भी निकाल दो. दैट विल बिकम नाइट्रोजेपाम. नाइट्रोजेपाम नेक्स्ट वन इज ओके. अगेन यू कैन सी ऑक्सीजेपाम टेमाजेपाम एंड लोरजेपाम. ऑक्सीजेपाम टेमाजेपाम एंड लोरजेपाम दिस 3 आर द एक्टिव मेटाबोलाइट ऑफ डाइजेपाम. नाउ नेक्स्ट वन इज फ्लोरजेपाम. फ्लोरजेपाम मतलब आप या इतना कोरिलेट कर सकते हो. फ्लो मतलब क्या है फ्लो मतलब फ्लोरिन. जिस भी स्ट्रक्चर में फ्लोरिन है दैट इज अ फ्लोरजेपाम. अगर आपको बाकी का स्ट्रक्चर नहीं भी याद रहा लेकिन फ्लोरिन है यहाँ पे बाकी स्ट्रक्चर में कहा फ्लोरिन मिला क्या आपको नहीं मिला. जहाँ पे नाइट्रो है वो नाइट्रोजेपाम है. जहाँ पे फ्लोरिन है वो फ्लोरजेपाम है. जहाँ पे दो दो क्लोरिन है वो वो लोरजेपाम. ओके और जहाँ पे नाइट्रो भी है और क्लोरिन भी है वो क्लोरजेपाम है. नेक्स्ट वन इज क्लोरजेपाम. क्लोरजेपाम मतलब देखो आप यहाँ पे क्या है
भी है और नाइट्रो भी है। ऑक्सी मतलब हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सिलेशन ऑफ योर डाइजेपाम, डीमिथाइलेशन एंड हाइड्रोक्सिलेशन ऑफ योर डाइजेपाम विल गिव यू ऑक्सीजेपाम। देन ओनली ओनली हाइड्रोक्सिलेशन ऑफ डाइजेपाम विल गिव यू टिमाजेपाम। डीमिथाइलेशन डीमिथाइलेशन एंड हाइड्रोक्सिलेशन ऑफ डाइजेपाम एंड क्लोरिनेशन ऑफ डाइजेपाम थ्री थिंग्स विल गिव यू फ्लोराजेपाम। दिस आर दीज थ्री आर द एक्टिव मटेरियल ऑफ योर डाइजेपाम। द फ्लोराजेपाम मीन्स फ्लोरिन प्लस क्लोरिन। उसके बाद क्लोनाजेपाम मीन्स क्लो, क्लो मीन्स क्लोरिन, नया मतलब नाइट्रो, नाइट्रो प्लस क्लोरिन क्लोनाजेपाम। इतना इजीली आप स्ट्रक्चर रिमेंबर कर सकते हो। मेटाबॉलिक स्टडी ऑफ योर बेंजोडाइजेपाम, मेटाबॉलिक स्टडी ऑफ योर बेंजोडाइजेपाम। नाउ लोराजेपाम एंड ऑक्सीजेपाम, दीज टू ड्रग्स लोराजेपाम एंड ऑक्सीजेपाम, दीज टू ड्रग्स दे आर नथिंग बट द दे विल नॉट गो अंडर गो फेज फर्स्ट मेटाबॉलिज्म, क्योंकि ये ऑलरेडी फेज फर्स्ट मेटाबॉलिक प्रोडक्ट ही है। दे आर द फेज फर्स्ट मेटाबॉलिक प्रोडक्ट ऑफ योर डाइजेपाम, डाइजेपाम से ही ये बनते हैं। तो डायरेक्टली यही देंगे फेज फर्स्ट मेटाबॉलिज्म हो गई नहीं, डायरेक्टली फेज सेकंड। सो दैट्स व्हाई दिस लोराजेपाम एंड ऑक्सीजेपाम दे विल नॉट अंडर गो फेज फर्स्ट रिएक्शन ऑफ मेटाबॉलिज्म, फेज फर्स्ट मेटाबॉलिक रिएक्शन दे विल नॉट अंडर गो फेज फर्स्ट रिएक्शन, दे विल डायरेक्टली अंडर गो फेज सेकंड। इनका फेज सेकंड में क्या होगा, ग्लूकोयुरिनिक एसिड के साथ में कंबाइन होगा, then they will be excreted, they will be excreted unchanged, क्या unchanged, because phase first में क्या होता है oxidation hydrolysis demethylation, oxidation hydroxylation demethylation, तो ये oxidation होने के बाद में hydroxylation होने के बाद में बनता है ना diazepam का oxazepam, n methylation होता है तो oxazepam बनता है, n methylation hydroxylation सिर्फ hydrolysis बनेगा तो temazepam बनेगा, तो ऐसा। So phase first reaction is not shown by these two, lorazepam and oxazepam. They will undergo directly phase second metabolic reaction. They will get conjugated with the glucuronic acid in the body and they will be excreted. Okay, they will be excreted unchanged. Now, abhi aap dekho temazepam. Temazepam jo hai, temazepam aur diazepam mein kya farak hai? Diazepam aur temazepam mein sirf ek hi farak hai. Kya hai wo? It was hydroxyl group. Agar ye aapne yahan se remove kar diya, to ban gaya diazepam. So this will undergo phase first, okay? So here de-alkylation, de-alkylation मतलब removal of this alkyl group, the phase first. It will give you oxazepam. This oxazepam will undergo phase second metabolism conjugation and that is a metabolic study of your benzodiazepine. Now we see next category known as a triazole derivative. Triazole, okay? Triazolam, all the zolams, triazole derivative. ट्रायाजोल क्यों बोलेंगे इसको, देखो यार ये क्या है, ट्रायाजोल, ट्रायाजोल, ओके, सो दैट्स व्हाई दे विल हैव दिस ट्रायाजोल कॉमन, ट्रायाजोल स्ट्रक्चर इन द कॉमन, ट्रायाजोल जो रहेंगे वो कॉमन रहेगा इसमें, दैट्स व्हाई दे आर नोन एज ट्रायाजोल बेंजोडाइजेपाम्स। इन दैट यू हैव दिस अल्प्राजोलम, ट्रायाजोलम, मिडाजोलम, दिस थ्री ड्रग, ट्रायाजोलम, अल्प्राजोलम एंड मिडाजोलम। Of this alprazolam is used as mostly anti-anxiety agent, anti-anxiety or anxiolytic agent, alprazolam, okay? Uska ek tablet aata hai, Restyl, Restyl naam ka tablet aata hai, Indoclo ka, 0.5 mg and 0.25 mg, alprazolam, okay, anxiolytic mostly. Triazolam is also used as a sedative, Midazolam is directly, it is an anesthetic agent, midazolam is a anesthetic agent. Features क्या है इसके, देखो फिफ्थ एंड सिक्स पोजिशन के ऊपर अनसेचुरेशन, फिफ्थ एंड सिक्स पोजिशन के ऊपर अनसेचुरेशन, सिक्स पोजिशन के ऊपर फिनाइलिन, सॉरी हाँ यहाँ पे अनसेचुरेशन, सिक्स पोजिशन के ऊपर क्या है फिनाइलिन, एट पोजिशन के ऊपर क्या है इलेक्ट्रॉन रिटर्न ग्रुप। नॉर्मली बेंजोडाइजेपाम में ये सेवन पोजिशन होता है लेकिन बिकॉज ऑफ दिस ट्रायाजोल इट बिकम्स एट, एट पोजीशन पे क्या है इलेक्ट्रॉन रिटर्न ग्रुप, ये फीचर्स है उसके बाद। आपको उसमें याद रखना है सिर्फ इतना ही कि ट्रायाजोल डेरिवेटिव कौन से कौन से, अल्प्राजोलम, ट्रायाजोलम एंड मिडाजोलम, जो जोलाम से दे आर नथिंग बट ट्रायाजोल डेरिवेटिव,
And alprazolam is mostly used as a anxiolytic agent. Okay, this is a sedative, and midazolam is a general anesthetic. Rest of the pharmacology we have seen in the pharmacology. जो फार्माकोलॉजी दिखा है अपने उसमें देखा है. नाउ ज़ोलपिडेम और जेड एजेंट्स, नॉन बेंजोडाइजेपिन्स बट बेंजोडाइजेपिन लाइक ड्रग्स. सो नॉन बेंजोडाइजेपिन बट बेंजोडाइजेपिन लाइक एक्शन पर. तो ये जो ड्रग है जेड ड्रग्स, दे आर नोन एज जेड ड्रग्स. ज़ोलपिडेम, ज़ोपिक्लोन एंड ज़ेलेप्लो, दीज आर थ्री एग्जाम्पल्स ऑफ जेड ड्रग्स. ज़ोलपिडेम, ज़ोपिक्लोन एंड ज़ेलेप्लो वी हैव सीन इन द फार्माकोलॉजी. So they are not actually benzodiazepine derivative chemically, but pharmacologically their actions are like benzodiazepines. That's why they are categorized under the benzodiazepines. But they are not benzodiazepine drug. ठीक है, benzodiazepine में क्या है, देखो ये common structure होना चाहिए, ये यहाँ पे ऐसा common structure होना चाहिए benzodiazepine. यहाँ पे है क्या, नहीं. That's why they are not benzodiazepine. They are a non-benzodiazepine, but benzodiazepine-like action उनका है. They will show benzodiazepine-like action. That is sedative, hypnotic, anticonvulsant. That's why they are known as a Z drug, Zel. Okay, Z drug. Zolpidem, Zaleplon, and Zapiclone. These are the three agents known as a Z drug. Okay. So, structure of your Zolpidem. इसका structure कोई नहीं पूछेगा आपको. Don't bother. Drop your Zolpidem का structure. Nobody is going to ask you this structure. Next category is known as aldehydes. In that you have para-aldehyde. You can see it is a structure of para-aldehyde. इसका आयोपैक नेम भी याद रखो. Para-aldehyde. So it is nothing but the 2,4-6-trimethyl-1,3-5-trioxane. 2,4-6-trimethyl. 2,4-6-trimethyl-1,3-5-trioxane. इसको भी बोलो, इसको टू बोलो, चलो टू, देन इसको फोर बोलो, इसको सिक्स बोलो. 2,4,6 ट्राइमिथाइल 3,1,3,5 ट्रायोक्सोन. तो इसको वन बोलेंगे, इसको थ्री बोलेंगे, इसको फाइव बोलेंगे, रिमेनिंग ऑक्सीजन. सो 3,1,3,5 ट्रायोक्सेन. सो दैट इज अ पैराल्डिहाइड, स्ट्रक्चर ऑफ पैराल्डिहाइड. So it is a sedative and hypnotic drug. Mostly it is used in the children's. It is used by rectal route. Used by rectal route. Rectal route is okay. The next one is a triclopyrrolidone. So actually it is a pesticide. It is a pesticide. Triclopyrrolidone, it is a pesticide, but it is not toxic, and it has a CNS depressant activity. That's why it comes under sedative hypnotics. 2,2-2-trichloroethylenediazepam 2,2-trichloroethylenediazepam Now next one is amides and imides. Piperidine dions. So in that you have glutathione. Okay, it is a structure. You can see it is a phenylethylene. Now, the piperidine ring, 2,6-dione means these two ketones. Piperidine 2,6-dione. Okay. So 3-ethyl, 3-phenyl piperidine 2,6-dione. That is a glutathione.